अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक्सपावर हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। मैं हूं कासमी साहब। और दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं नज़ला ज़ुकाम खांसी के बारे में। और दोस्तों, आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी है तो इसका आप घरेलू इलाज कैसे कर सकते हैं और इस नज़ला ज़ुकाम खांसी से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, इस टाइम पर वायरल बुखार बहुत ज़्यादा चल रहे हैं जिनके अंदर नज़ला ज़ुकाम खांसी अक्सर पाया जाता है। इस नज़ला ज़ुकाम खांसी का आप घरेलू इलाज कैसे कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में वही हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे। लेकिन पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि फ्यूचर में आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, अगर आपको गले के अंदर प्रॉब्लम्स है या आपको गले से रिलेटेड कुछ भी समस्या है, यानी जैसे गले के अंदर खराश हो जाना या आपका गला बैठ जाना, गले के अंदर सूजन आ जाना या और भी गले से रिलेटेड समस्या है, तो उसके लिए आपको एक घरेलू नुस्खा आपको बनाना है। तो दोस्तों, इसे घरेलू नुस्खे बनाने के लिए सबसे पहले आपको 1 से 1.5 गिलास पानी लेना है। पानी लेने के बाद इसके अंदर जो दूसरी चीज़ आपको लेनी है वो लेनी है अनार के छिलके। अनार के छिलके दोस्तों आपको 100 ग्राम लेने हैं। और जो इसके अंदर तीसरी चीज़ दोस्तों लेनी है वो लेनी है फिटकरी। अब फिटकरी आपको दोस्तों छोटा सा आपको फिटकरी का एक टुकड़ा ले लेना है और इन दोनों चीज़ों को पानी के अंदर डाल देना है। और पानी के अंदर दोस्तों जब तक इसको उबाले, जब तक इन छिलकों का रंग पानी के अंदर ना निकल जाए, यानी जब तक के पानी का रंग पीला ना हो जाए, जब तक के क्या इस पानी को उबालना है। और उबालने के बाद दोस्तों जब रंग छोड़ दें तो इस पानी को उतार लेना है। और दोस्तों, इस पानी को इतना ही गर्म रखें जितना कि आप आराम से गरारा कर सकें। फिर उसके बाद दोस्तों आपको इसका गरारा करना है। और दोस्तों, इस विधि को हफ्ते के अंदर कम से कम 3 बार करना है आपको। दोस्तों, कुछ समय के बाद ही आप देखेंगे, आप गरारा करने के 20 से 25 मिनट बाद ही देखेंगे आपके गले के अंदर राहत आपको मिलेगी। आपको जो आपकी गले की आवाज़ बैठी हुई है या आपको गले के अंदर सूजन है, जो भी आपके गले की समस्या है, उसके अंदर आपको क्या राहत मिलेगी और इंशाल्लाह कुछ जल्द ही आपकी समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और आपको दोस्तों, आप खांसी है, आप खांसी से परेशान हैं, तो उसके लिए दोस्तों दूसरा नुस्खा है। लेकिन दोस्तों, खांसी पहले 2 तरीके की होती है। एक होती है बलगमी खांसी, एक होती है सूखी खांसी। लेकिन दोस्तों, ये नुस्खा जो है वो सूखी खांसी वालों के लिए है। और दोस्तों, आपको बलगमी खांसी के ऊपर नुस्खा चाहिए, वीडियो चाहिए, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताएं। मैं आपको बलगमी खांसी के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। दोस्तों, आपको करना क्या है, सूखी खांसी के लिए आपको एक पंसारी की दुकान पर से हमदर्द की अक्सर सुरफा लेकर आना है। दोस्तों, अगर आपको पंसारी की दुकान पर नहीं मिलती तो इसका मैं डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन के लिंक देने की कोशिश करूंगा, इसको आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। अब दोस्तों, अक्सर सुरफा लाने के बाद आपको करना क्या है, 1 चम्मच का चौथा हिस्सा आपको इसमें से लेना है। यानी आपको 1 चम्मच लेनी है, उसका चौथा हिस्सा इसमें से आपको अक्सर सुरफा लेना है। उसके बाद जो इसके अंदर दूसरी चीज़ लेनी है वो लेनी है आपको शहद। शहद आप दोस्तों कोशिश करें कि आपको छत्ते वाला शहद मिल जाए। अगर आपको दोस्तों छत्ते वाला शहद नहीं मिलता तो फिर अदरवाइज आप कोई सी भी कंपनी का ले सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इसके अंदर शहद आधे चम्मच आपको मिलाना है। मिलाने के बाद दोस्तों इसका सेवन आपको सुबह शाम करना है और रेगुलरली कम से कम 2 हफ्ते के तक इसका सेवन आप करें। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि चंद दिनों में ही इसका आपका रिजल्ट मिलेगा और जो आपको खांसी हो रही थी, सूखी खांसी, वो इंशाल्लाह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू नुस्खे नज़ला ज़ुकाम खांसी के, जिन्हें इस्तेमाल करने के बाद आप नज़ला ज़ुकाम खांसी से राहत पा सकते हैं। और दोस्तों, इस कोरोना काल के अंदर हमें घर पर ही रहकर अपनी सुरक्षा खुद करनी होगी। तो इसलिए दोस्तों, अगर आप नज़ला ज़ुकाम खांसी से परेशान हैं तो इन नुस्खे ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और जो अपने दोस्तों को भी इसको शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, मिलते हैं इतना किसी और वीडियो में। इतना अपना ख्याल रखें।